कोई यार क्या गुंडा बनेगा तू स्टार्ट कर यार, तेरे से बाइक स्टार्ट नहीं हो रही। हाँ अरे दोबारा इसमें पेट्रोल डाल, खत्म हो गया, क्या करूं? पेट्रोल डाल दो भाई, सादा दोनों भरे दोनों चलेंगे भाई। सीना तो मुझे ये देख गर्मी गर्मी तुम बड़ा सेठ है यार, पेट्रोल नहीं डलाता है तुमने। माशाल्लाह माशाल्लाह नहीं वीडियो में भरा मुझे मुबारक मुबारक देना। तुझे करे कार कराई मुझे ये देवाचे पास आए छे जो ना पास आए छे ना छोड़ पास आए। सर जा रहे हो परेशान क्यों हो रहे हो यार? ये अभी गेम खेल रहे हैं, जा रहे हैं इनके पास। चप्पल कहाँ गई मेरी? अभी हम होटल पे। जुगनू ठीक से निकाल झाड़ू, हाँ ठीक से निकाल, ठीक से झाड़ू निकाल। ये जुगनू था, सफाई कर रहा था। अभी आपको मैं दूसरे बंदों से मिलाता हूँ। अच्छा ही पियो। आई एम यूर बेगर यूर मस्त कलंदर। केड़ी गेम है खेडो? छक्को लूडियो। सर चेहरा दिखाएं अपना। नहीं देख रहा हूं। ये हमारे तो नजीरा का पुत्र हाँ ना। ये नजीरा का पुत्र है। हाँ सर सालू देखो, सालू भला सालू तुझा भाग। सालू क्या हाल चाल? हाँ आधा आया पूरा पता ही नहीं मोरे। ये मोर भैया मोरा माल पे भरिया वो तू ये ख्याल है ना मत आना। केड़ा ख्याल है? किराए से नहीं ना किरी पे हाँ ना। हाँ ना यार बादशाह सट गई, लाइट गई। अभी हम दोबारा वापस होटल पे बैठते हैं। मुंडी तोते नजर आ जेको तू कम करी तो इश्क पियो करी तो खबर है व्यो केड़ो हाल आहे? इन्वेटर व्यो कितने अंडे हैं? अंडे कितने अंडे? ये सारे मुंह में डालो आज। नहीं साईं, ये मुंह में नहीं डालेंगे। फिर किस में डालोगे? तो अभी पूरे शहर की लाइट गई, 3:45 बज रहे हैं। तो अभी लाइट ही गई, पूरा वीराना अंधेरा ही अंधेरा। ये हमारा गरीब खाना होटल। अरे बस गए हुए लाइट वही उगरो। सर तुम क्या बोलते हो? मैं बोलता हूँ आई कटे हुए पूछ आए हुए एड़ू ना कौन है बजे। जो चीज़ अच्छी लगे वो उठा के ले जाओ, पैसे फी सबिल्लाह कर देना, जो गरीब मिले उसे दे देना। हम भी गरीब और तू भी गरीब। हाँ बस ले जाओ, मालिक वालिक नहीं है। बहुत अतर निकला है। अतर निकला है नहीं, गैस मारी है पता नहीं किसी ने। आप दे वो मेरे खेरा कहीं सेवस्थान में गैस भी अभी नहीं, लाइट भी नहीं। गैस भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। अभी सेवस्थान में तुम्हें जीने का हक भी नहीं है। बस स्प्री से दिबरी करो। रख तो टुरिया बस। हाँ अरे वे रश का निकाल चले वो केले लेने। हाँ इसका किधर है? हाँ इधर ही है। अरे वे पूरी चलो केले लेने चलते हैं। केले को छाप बनाना बनाना उसको उर्दू में क्या कहते हैं? बनाना को
ये खबर है उर्दू सिंधी अकेलो न चवा इच्छा केला खबर है उर्दू में केले के छा चइबो आहे केला केला हाँ सिंधी में केलो और इंग्लिश में बनाना अरबी में माफी खुलूस माफी फुलू बुध चलो नीम का पड़वा कड़वा होता है उसे खाने वाला जुमलो पूरो कर हैं पड़वा अरे वाह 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 5 बजे फिर चलें केले लेने कितने इधर इतने केले लेंगे बड़े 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 बट्ठे थे डारे वहाँ पे पत्ते तो अभी जैसे ही 5 बजेंगे हम जाएंगे केले लेने पूंगी के लिए तो पूंगी वह केला खाएगा ठीक है तो पूंगी तेरे से सवाल है एप्पल को उर्दू में क्या कहते हैं सूप सेब सेब हाँ बना कौन सी क्लास में पढ़े थे कौन से स्कूल में खबर ना अल चलो वाला का नाम नहीं बताना दूसरा सवाल तो कौन सा पूछूं तुझे बगैर न तेरे बिना आधा दिन भी ओ नहीं तेरे बिना आधा घंटा भी 30 मिनट लगते हैं आधा घंटा 30 मिनट एक ही बात है यार एक ही बात है ना कभी इश्क हुआ इश्क हुआ नहीं हुआ फिर बताना नहीं है बताना नहीं कौन है वाह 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 खबर है ये कौन सा स्टाइल है सफाई करने का अरे वाह वाह किधर चाइना में सीखी आयो या और किरी पई तो के कुछ थी ने अड़ी कंहिंजो रशको आहे हाँ ओ दीदू रशको कंहिंजो आहे हुने वो ना आया अरे ये क्या बैठ गई यार से हेलो हो गया यहाँ क्या पे करे हे मिट्टी तो खाए वाह अलिया ओए ये नहीं है तो भला इसकी किशमिश खाते हैं हो सर किधर गए सर एक दाना माफ है हमें हेलो तो क्या आयो तार यार देंगे वट्टे उछले हो के ना यार देंगे वट्टे उछले ओ एटे उनो तो आकार हो नजर ही कौन दोचे अल्लाह हाने हेडा है ना वेचे है अल्लाह ए लिस इता के जे हाय माई विदानो हां हाने बुदाई छा चंद्र उता भी अंदर रखू जी बुधा अरे मुके लगो यार बहुत चली उगरी ये भी क्या गलत हो गया मुके लगी मुके सर इसमें मजा नहीं आया नहीं यार मैंने चेक नहीं किया बीच में बंद हो गई तो हाँ चेक तो करी तो बंद कर चेक करी पेट्रोल चेक करें है कि नहीं बसी बार हाँ के दे ये क्या चेक है वो अच्छा तो ये वो चेक करी हां वे हली दी बानंदाणी ढकरी तो उड़ियो सजो तेल हाँ मोर बस सही तरीके से बढ़िया कौन मज़ो ना आयो बेटा बंद होगी कि नहीं ए मुका बड़ी अरे ये ना है तिल्ली लोठे नाम कुर्बान से चल तेरे लिए दूध लेकर आते हैं तेरे लिए दूध अरे इससे बाइक स्टार्ट नहीं हो रही पीछे बड़ा हाँ कोई यार क्यों कर रहे ना वाला क्या गुंडा बनेगा तू यार स्टार्ट कर तू बड़ा है यार तेरे से बाइक स्टार्ट नहीं हो रही वनू था प्या सही यो ताने मुंह से पर अरे अड़ी ना यार इससे हाँ अरे दोबारा इसमें पेट्रोल डाल खत्म हो गया क्या करूं पेट्रोल डाल दो भाई सादा 2 नंबर है दो नंबर है हां 2 नंबर ये देख शीशी का जा रहा है हां ये तो खत्म हो गई खत्म दूसरा निकाल गाड़ी में से
पेट्रोल महंगा है, इसको आग दूं। इसने आज अब ये बता, नहीं चल रही है, आज भाई। इसने बता कितना भाई जलील ये किया। नहीं चल रही है, ये देख इसको आग लगा दे। ओए बता दो इसने कितना जलील किया आज। यार ये देख पसीना आ गया। पसीना इसको तो, कहीं कबाड़ में हम बेचेंगे भाई। पसीना तो मुझे ये ये देख, देख। गर्मी गर्मी तुम गर्मी। बड़ा सेठ है यार, पेट्रोल नहीं डलाता है। तुमने कितना दिया मेरे को गरीब पेट्रोल? है, हम अच्छा यार इतना दिया तेरे को, मना 80 रुपए का पेट्रोल दिया है तेरे को। इतना पेट्रोल दिया, यही थोड़ी चीपी हो गई है। अब हाँ सही, इसको क्या करोगे, कबाड़ पे लेके जाओगे? हाँ जहाँ तो अरे उन्हें वीडियो तो भर। टिश्मा पाए उठो दे हाँ बनी के फकीर देखो टिश्मा पहन के सोते हैं। हाँ ये देखो बाग का है। वाह रे, गुड शॉट। इधर के फकीर भी टिश्मा पहन के सोते हैं। भाई अभी ये कबाड़े में जाएगा, ये कबाड़े में देख के आएगा, इस गाड़ी को खटा रखो। दे। हाँ छोले भी हो गए पार्सल। चल बैठ पंप पे चल, इसको तेल सूंघवाएं। अरे चला गाड़ी चला, मैं व्लॉग बनाऊंगा। घर में आया अरे वरी स्टार न पीछे अंडे टट्टो खा दो भाई कारा। आज हम सुबह सुबह हम बड़ा जलील हुए हैं, गाड़ी स्टार्ट नहीं हुई। ने चंबो कराई। हाँ ये क्या किया था? उसको चमेट मार दी, चमाट मार दी यार, यो को कुल दी इन्हन मारने के खबर पई। हाँ अरे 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 सुबह सुबह गाड़ी का पेट्रोल भी खत्म हो गया। हाँ तो अभी मैं और पूंगी पेट्रोल डलवाने के लिए जा रहे हैं। बाइक ने बड़ा दलील किया आज। इन्हें कहना ये पला हाँ है भुट्टो। वॾो हाल आरामी आहे, आरामी शक्ल में हिकिड़ो। ध्यान बैठा है कि नहीं? अरे अभी रोशन न हो जाए। हाँ हाँ रोशन भाई। रोशन हो हाँ रोशन। न छॾनि उमिरो करे हफ़्तो छॾींदा न। अरे लन हाणे बस में यार यार तौर बि थो ये वरियल आया। वरियल वरियल कोन्हे सिधो आहे। अरे सिलो अरे उगी पेट्रोल कोन्हे यार। अरे अरे थर्ड क्लास माण्हू आहिनि। तुम्हारी रबड़ी, तुम्हारे वकील, तुम्हारे शेडर। झटको बि हणी। हाँ अभी बंद हो गई ना, तो धक्का भी तू नहीं मारना है, मैंने नहीं मारना। बस हाँ। चलो अरे बस वरियल वरियल। आए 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 बस हुयो है ना? मूंखे गाॾी तुंहिंजी बस हुयो नी सर, बस हुयो। पहिरीं ते लहंदो पेट्रोल, टैंकी फुल कराईंदासीं असां। हा न घणो था लाइन? अरे न कर यार। पोइ बस साईं एतिरो पोइ एॾो तेल उस्ताद जलाल वाह वाह। जियो जियो बस तस्वीरों में ही तुम रह गए देखने के लिए। सरदार जियो दोनों ट्रकों पर सरदार सरदार इंसान। जलाल चांडियो साहब मुबारक देगा उम्रे की। आ गए आ गए आ गए। गुल्ला बुल्ला तो अगते डालो जाते ही भी आएंगे। अरे अरे वडो वडो बख जो। हाँ माशाल्लाह माशाल्लाह। न वीडियो में भरा मुझे मुबारक मुबारक दिंदा। तुंहिंजे करे कार कराई मूं त इहो चयो अचे पासाए छॾियो फासाए छॾियो। छो फासायो? तो
अभी घर आ गए, तो पूंगी अभी गेट वेट खोल रहा है। चल तो अभी इस व्लॉग को यहीं पर ही ख़त्म करते हैं। तो अगर ये व्लॉग अच्छा लगा तो लाइक करिए। आगे केरा हाँ चैन करे जो शेन कोरेचो। तो ठीक है, इसको यहीं पर ही ख़त्म करते हैं।